आखिर क्यों छींक मारते ही मजा सा आ जाता है, और वहीं इसको रोक दिया जाए तो क्या होगा, और आखिर क्यों हमें छींक आती है। दरअसल होता क्या है, जब भी हमारे नाक के रास्ते डस्ट पार्टिकल हमारी बॉडी में जाने का कोशिश करते हैं तो ब्रेन का डिफेंडिंग सिस्टम ऑन हो जाता है और जोरदार छींक की मदद से डस्ट को बाहर निकाल देता है, जो कि काफी रिलैक्सिंग होता है। और इस जोरदार छींक का स्पीड 160 किलोमीटर पर आवर होती है, जिसको अगर रोका जाए तो सांस की नली में छेद और कान के पर्दे का फटना और तो और आंखों को भी खतरा हो सकता है। और भाई रेयर केस में तो आपका टिकट भी कट सकता है।